बना रहेंगे, इसमें इंश्योरेंस नहीं है। तो ये देखो, ये इतनी कंडीशन ख़राब है, क्योंकि हम कैसे इसको गाड़ी बनाते हैं और हम आपको आगे वीडियो में दिखाएंगे। और किस तरह से पूरा गाड़ी का डेंटिंग पेंटिंग से लेके मैकेनिक से लेके सभी काम होगा। तो ये गाड़ी को हम कैसे बनाते हैं वो पूरा का पूरा वीडियो हम आपको दिखाएंगे। के अंदर गाड़ी को ओपन करके ले लिया है। और ये पूरा जो आगे वाला भाग है ना, जितना जितना डैमेज था वो सब खोल दिया है। नीचे देखो, ये तीन क्रॉस पूरा, ये नीचे वाला जो क्रॉस मेन 33 इसको गुजराती में हम पाटला बोलते हैं, तो ये ख़राब था, वो पूरा खोल के दे दिया है। मतलब अंदर से ये पूरा ये काट में खाट यहाँ से टूटा हुआ पूरा अंदर का एयर बैग है वो हमने खोल दिया है। और ये वाला एयर बैग भी, तो इसको भी, ये दोनों एयर बैग है, ये दोनों एयर बैग खोल दिया है अंदर का पूरा। और अब हम पूरा खोलने के बाद अब हम उसका सामान मंगाएंगे। तो हम पार्ट वीडियो बनाना चाहते हैं, मतलब छोटे छोटे पार्ट में पूरा वीडियो करेंगे हम, क्योंकि इतना लंबा वीडियो होगा तो आपको भी देखने में दिक्कत होगी। तो हम पार्ट 2 का वीडियो जो हम बनाएंगे ना, उसमें पूरी तरह से आपको फिटिंग कैसे करते हैं वो दिखाएंगे, और जो जो सामान आया है वो दिखाएंगे। ओके।